उठते बैठते या एक्सरसाइज करते टाइम क्या तुम्हारे भी घुटनों, कंधों और उंगलियों से कट की आवाज आती है? और क्या ये डेंजरस है? चलो आज इसे साइंस के एंगल से समझते हैं। इसका सबसे कॉमन रीजन होता है गैस बबल्स। जॉइंट्स के अंदर जो फ्लूइड होता है उसमें नाइट्रोजन गैस होती है। मूवमेंट के टाइम जब प्रेशर चेंज होता है तो गैस बबल्स बर्स्ट होते हैं और कट की आवाज आती है। कभी कभी टेंडन्स या लिगामेंट्स अपनी जगह से स्लाइड करते हैं, स्पेशली जब वार्म अप स्किप हो, मसल टाइट हो या लॉन्ग टाइम बाद मूवमेंट हो, इससे भी क्लिकिंग साउंड आ सकती है। और अगर तुम्हारे मसल्स वीक हैं और जॉइंट्स की मोबिलिटी कम है तो जॉइंट्स पे एक्स्ट्रा लोड पड़ता है। अगर आवाज के साथ पेन, स्वेलिंग, स्टिफनेस या तुम्हारे जॉइंट्स की मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट हो रही है तो तुम्हें इसके लिए डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। अब बात करते हैं इसके प्रिकॉशंस की। जॉइंट हेल्थ के लिए तुम्हें प्रॉपर वार्म अप करना चाहिए, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करनी चाहिए, मोबिलिटी एक्सरसाइज, हाइड्रेशन और बैलेंस डाइट लेनी चाहिए। अगर तुम्हारे जॉइंट से सिर्फ आवाज आ रही है तो ये बिल्कुल नॉर्मल है, और अगर आवाज के साथ तुम्हें पेन भी हो रहा है या तुम्हारे जॉइंट्स की मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट हो गई है तो ये एक सीरियस प्रॉब्लम हो सकती है। ट्रेन स्मार्ट, स्लीप बेटर एंड ईट रिस्पॉन्सिबली एंड फॉलो मी फॉर मोर सच रियल फिटनेस टिप्स।